मेरा नाम जौहर सर है फ्रॉम धनबाद। और आज हम एक ऐसा वीडियो लेकर आए हैं जो बहुत शानदार है। वह क्या है कि कोई ऐसा आदमी नहीं है जिसके लिए ये टिप्स यूज नहीं होगा। आप सुन के आश्चर्य में पड़ जाएंगे कि ऐसा कौन सा टिप्स है जो हर आदमी के लिए यूज होता है। हर आदमी के लिए, चाहे वो छोटा बच्चा हो या जवान हो या बूढ़ा हो। वो क्या है कि जब कोई खाना खाता है या जब पानी पीता है या जब कहीं कुछ बैठता है तो देखिएगा उसको बार बार हिचकी आएगा, हिचकी आने लगता है। हिचकी लगेगा, हिचकी आएगा तो क्या हड़बड़ा जाता है कि भाई ये हिचकी कैसे ठीक होगा। तो हिचकी को ठीक करने के लिए बस थोड़ा सा, कुछ नहीं करना है, थोड़ा सा क्या कीजिए कि आपको मुंह बंद कर लीजिए, सांस को रोक दीजिए। जितना देर आप सांस रोक सकते हैं, जितना देर रोक सकते हैं, 10 सेकंड, 20 सेकंड, आधा मिनट, 1 मिनट, जितना देर सांस रोक सकते हैं मुंह बंद कर सांस रोक दीजिए और उसके बाद छोड़िए। सांस जैसे रोकेगी कुछ देर तो देखिए कि आपकी हिचकी तुरंत खत्म हो जाएगी। है ना शानदार टिप्स। तो आप ऐसा वीडियो को देखते रहिए, हिचकी को भगा लीजिए और दूसरे को भी पहुंचाइए। सब्सक्राइब कीजिए। तो थैंक्स।